आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी को ठीक करने के ऐसे उपाय जिनसे 100% आपको उससे राहत मिलेगी। सर्दी और खांसी ये दोनों वायरल इन्फेक्शन है जो धीरे धीरे बढ़ते हैं। सर्दी खांसी के वायरल इन्फेक्शन की वजह से पहले नाक बंद जैसा फील होता है, फिर धीरे धीरे गले में खराश जैसे लगने लगता है और फिर बढ़ते बढ़ते बुखार जैसा भी लगने लगता है। तो हमने इन लक्षणों पे ध्यान देना होगा ताकि वायरल इन्फेक्शन हमारी बॉडी में ज्यादा ना बढ़े। तो आइए जानते हैं कि कौन से उपाय करें जिनसे हम सर्दी खांसी को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। अदरक का जूस, शहद और हल्दी। 1 चम्मच शहद लीजिए, उसमें चंद कतरे अदरक का जूस डालें और हल्की सी हल्दी डालें। इस मिश्रण को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और 1 चम्मच में लेकर उसे धीरे धीरे खाएं। शहद से गले में ठंडक जैसी राहत महसूस होती है, वही हल्दी इम्यूनिटी को बढ़ाता है। ये बहुत ही इम्पैक्टफुल उपाय है सर्दी और खांसी के लिए। अदरक का पाउडर, तुलसी के पत्ते, काली मिरी और पान के पत्ते, इन सभी चीजों को मिलाकर पानी में डालें। उस पानी को एटलीस्ट 10 मिनट तक अच्छी तरीके से उबाल ले। उसके बाद इसे अच्छे से छान ले और पी लीजिए। अगर आपको बहुत ही ज्यादा कड़वा लगे तो उसमें आप गुड़ डाल सकते हैं। आपने इस मिश्रण को एटलीस्ट दिन में 2 बार तो लेना ही चाहिए। अदरक पाउडर में और काली मिरी में स्ट्रॉन्ग एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं, वही तुलसी के पत्ते और पान के पत्तों में हमारी बॉडी में एंटीबॉडीज को बूस्ट करते हैं जो वायरस को किल करते हैं। ये बहुत ही अच्छा और पावरफुल कॉम्बिनेशन है सर्दी और खांसी को ठीक करने के लिए। हल्का गुनगुना पानी पिए। पानी हमारी बॉडी के प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। वही अगर हम हल्का गुनगुना पानी पीते हैं तो ये न केवल हमारी बॉडी को हाइड्रेट रखती है, साथ साथ में ये हमारी बॉडी से टॉक्सिन भी निकालती है, जिससे हमारा शरीर हेल्दी रहता है। इसीलिए जब भी हमें बुखार, सर्दी, खांसी जैसी बीमारियां होती है तो डॉक्टर भी हमें गर्म पानी यानी उबला हुआ पानी पीने की सलाह देते हैं। इसलिए जब भी पानी पिए तो पानी हमेशा हल्का गुनगुना ही पिए। यह तो हमने जाने सर्दी खांसी को ठीक करने के उपाय। डेली बेसिस पे हमें कौन सी प्रिकॉशंस लेनी चाहिए जिससे हम इन बीमारियों से बच सकते हैं, तो आइए जानते हैं। डेली बेसिस पे हम छोटी छोटी मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से हमें सर्दी, जुकाम या फिर खांसी हो जाती है। तो वो है कि डायरेक्ट फैन के नीचे ना बैठे। जब भी हम डायरेक्टली फैन के नीचे बैठते हैं तो डायरेक्ट हवा लगने के कारण कानों में दर्द होने लगता है। ज्यादा देर फैन के नीचे बैठते हमारी श्वास बहुत ही सूखी सूखी सी फील होती है, जिससे गले में खराश जैसे भी महसूस होने लगता है। इसलिए डायरेक्ट फैन के नीचे कभी भी ना बैठे। अगर आप डायरेक्ट फैन के नीचे बैठ ही रहे हैं तो स्पीड बहुत ही ज्यादा मीडियम रखें और कोशिश करें कि रूम में अच्छा वेंटिलेशन रखें ताकि आप डायरेक्टली फैन के नीचे ना बैठना पड़े। लेकिन अगर आप रात को डायरेक्टली फैन के नीचे सो रहे हैं तो फैन की स्पीड थोड़ी कम रखें। अपने कानों को अच्छे से ढककर सोए। आप कोई कैप पहन ले या फिर स्कार्फ बांध ले अपने कानों पे। ऐसा करने से रात को आपको अच्छी नींद आएगी, साथ ही साथ में सुबह उठने के बाद आपको भारी भारी फील भी नहीं होगा, आपको फ्रेश फील होगा और यह हमें बीमारियों से दूर भी रखेगा। सुबह उठने के बाद अपनी एक डेली रूटीन बना ले कि उठने के तुरंत बाद खाली पेट हल्का गुनगुना पानी पी लीजिए, मॉर्निंग वॉक पे जाइए, एक्सरसाइज कीजिए। ऐसा करने से हमारी बॉडी मोर एक्टिव होगी, उससे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छा रहेगा तो हमें अच्छा महसूस करेंगे और बॉडी हेल्दी रहेगी। और ऐसा करने से इंडाइजेशन यानी कब्ज जैसी समस्या भी नहीं होगी, क्योंकि मोस्ट ऑफ द बीमारियां इंडाइजेशन की वजह से ही होती है। इसलिए हेल्दी रूटीन फॉलो करें। साथ साथ में अपने रूटीन में पपाया, चीकूज जैसे फ्रूट का भी गुड अमाउंट में इंटेक करें। अगर हम फाइबर रिच फ्रूट्स खाते हैं तो उससे डाइजेशन अच्छा होता है, इसलिए अपने डाइट में फाइबर रिच फ्रूट्स का इंटेक करें। फ्रोजन फूड या फिर डायरेक्टली फ्रिज से निकाली हुई कोई भी वस्तु को ना खाएं। अगर आप फ्रिज में खाना रखते हैं या फिर सब्जियां रखते हैं तो उसे पहले कुछ समय तक बाहर रखें फिर ही खाएं। ऐसा इसलिए क्योंकि फ्रोजन फूड पचाने के लिए पेट को हीवी जाता है। अगर उसे हम रूम टेम्परेचर पे लाते हैं तो वो पेट को पचाने के लिए बहुत ही आसान जाता है। इसीलिए फ्रिज से निकाली हुई चीज या फिर फ्रोजन फूड बिल्कुल भी ना खाएं, उसे अवॉइड करें। और मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट कि अपने बालों को गीला बिल्कुल भी ना छोड़े। ऐसा इसलिए क्योंकि बाल गीले रहने की वजह से सर्दी और खांसी होने की चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं, तो इसीलिए अपने बालों को कभी भी गीला ना छोड़े। ये डेली बेसिस पे हमें छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है ताकि हमारी बॉडी हेल्दी बनी रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब तो जरूर करें।